बातें ही है। टुडे वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट द सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक टाइप ऑफ रिएक्शन, दैट इज न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन टाइप ऑफ रिएक्शन इन विच इट इज कंसिस्ट ऑफ टू टाइप्स, दैट इज SN1 एंड SN2 रिएक्शन मैकेनिज्म। सो फर्स्ट वी डिस्कस अबाउट द SN2 रिएक्शन मैकेनिज्म। फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट मस्ट नो अबाउट the substitution nucleophilic reaction. So what is substitution reaction? Substitution means when the group or atom is attached to carbon as a substrate and which is substituted by another group or atom, such type of substitution or replacement is known as substitution type of reaction. If nucleophile is substituted by another nucleophile, then such type of reaction is known as nucleophilic substitution reaction. So let us start SN2 reaction mechanism. SN2 reaction mechanism. So in this reaction, nucleophilic substitution reaction occurs where one nucleophile gets replaced by another nucleophile. So in this reaction, we will discuss about the example of methyl bromide. So, when methyl bromide, that is CH3Br, methyl bromide when reacts with alcoholic KOH, when it reacts with alcoholic KOH, it gives us product CH3OH plus KBr, where in this reaction this nucleophile is replaced by another nucleophile. That means in nucleophilic substitution reaction, one nucleophile gets replaced by another nucleophile. Here this Br is partial negative and the CH3 is partial positive, as polarity is developed due to their electronegativity difference between Br and CH3. Similarly, K will be positive as it is methyl, and OH will acquire negative charge, partial negative charge, hence polarity is developed here due to its electronegativity difference. So what happens here? The CH3Br bonds get break. Similarly, at KOH bond gets break, and here one nucleophile is replaced by another nucleophile. That means this Br is replaced by OH. That means in place of this Br, OH will be attached here and Br will be removed as nucleophile. Okay, so in this reaction is known as SN2 reaction, as the rate of reaction is depend upon both the reactants. So how it is possible? यहाँ पर आप देखोगे कि आपको दिखाई देगा CH3Br है, that is methyl bromide. Methyl bromide जब react हो रहा है किसके साथ? KOH के साथ, potassium hydroxide के साथ. तो यहाँ एक negative जो है वो दूसरे negative से replace हो रहा है, and such type of reaction is known as nucleophilic substitution reaction. अब nucleophile means क्या? Nucleo means होता है nucleus, and phile means होता है ligand. So, न्यूक्लियस लविंग मीन्स क्या होता है? आप देखोगे कि तो न्यूक्लियस जो है एटम के अंदर, उसके अंदर होता है पॉजिटिव चार्ज जो होते हैं प्रोटॉन से, और इसमें होते हैं न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं जो कि न्यूट्रल होते हैं, राइट? सो हियर पॉजिटिव चार्ज जो है वो प्रोटॉन से मिलता है, और न्यूक्लियस में कौन सा चार्ज है? ओनली पॉजिटिव, बिकॉज न्यूट्रॉन को तो कोई चार्ज होता नहीं है, एंड दैट्स व्हाई पॉजिटिव चार्ज लविंग स्पीसीज is known as nucleophile. Nucleo means nucleus. Nucleus में कौन सा charge होता है? Positive. Phile means होता है loving, that is positive charge loving species is known as nucleophile. That means itself कैसे रहेगा? जो nucleophile रहेगा वो खुद कैसे रहेगा? Negative है. देखो यहाँ पर भी Br जो है वो nucleophile है, and it is negative. यहाँ पर भी OH जो है ये निगेटिव है, ये निगेटिव है खुद, इसलिए ये किसके तरफ अट्रैक्ट हो गए? इसके अपोजिट चार्ज की तरफ, दैट इज पॉजिटिव चार्ज की तरफ वो अट्रैक्ट हो गए, एंड दैट्स व्हाई यहाँ पर Br जो है वो रिप्लेस होगा OH से. दैट मीन्स वन न्यूक्लियोफाइल
one negative charge gets replaced by another negative charge, and such type of reaction is known as nucleophilic substitution reaction. So अब हम इसका mechanism देखेंगे. इसको SN2 reaction क्यों कहा गया है? क्योंकि ये जो 2 है, S stands for substitution, where S stands for substitution. N for nucleophile या फिर न्यूक्लियोफिलिक एंड 2 फॉर बायमोलिक्यूलर. बायमोलिक्यूलर मतलब क्या होता है कि इसका जो रेट ऑफ रिएक्शन है, ये जो रिएक्शन हमने लिखी है, इसका जो रेट ऑफ रिएक्शन है, रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड्स अपॉन या फिर इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बोथ द रिएक्टेंट. ये जो रिएक्टेंट होता है, देखो ये जो रिएक्शन है, जैसे ए प्लस बी गिव सी प्लस डी, तो ये एरो के लेफ्ट साइड में जो होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? रिएक्टेंट्स. एंड एरो के राइट साइड में जो होते हैं उसे हम कहते हैं प्रोडक्ट्स. तो यहाँ पर रिएक्टेंट्स कौन से हो गए ये रिएक्शन में? मिथिल ब्रोमाइड एज वेल एज KOH. तो ये दोनों क्या हो गए? रिएक्टेंट्स हो गए. तो ये दोनों रिएक्टेंट्स है, दैट मीन्स रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो दोनों रिएक्टेंट्स के ऊपर डिपेंड है, दैट इज CH2Br एंड KOH, एंड दैट्स व्हाई दिस रिएक्शन इज नोन एज बायमोलिक्यूलर, एज इट रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड्स अपॉन बोथ द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स. दोनों रिएक्टेंट्स के कॉन्सेंट्रेशन के ऊपर इसका रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड होता है, एंड दैट्स व्हाई सच टाइप ऑफ रिएक्शन इज नोन एज बायमोलिक्यूलर. तो आपको समझ में आ गया सबको इसको बायमोलिक्यूलर क्यों कहते हैं? क्योंकि ये रिएक्टेंट और ये रिएक्टेंट, दोनों रिएक्टेंट के ऊपर ये रिएक्शन की स्पीड डिपेंड है, रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड है, एंड दैट्स व्हाई सच टाइप ऑफ रिएक्शन इज नोन एज बायमोलिक्यूलर. इसलिए इसको क्या कहा जाता है? बायमोलिक्यूलर टाइप ऑफ रिएक्शन. ठीक है, अब हमें नेक्स्ट इसमें क्या देखना है? इसका रिएक्शन मैकेनिज्म, यानी ये जो हमने सिंगल स्टेप रिएक्शन लिखी है SN2 रिएक्शन, ये कैसे होगी? सो SN2 रिएक्शन हम देखते हैं कैसे होगी. SN2 जो रिएक्शन है ये है सिंगल स्टेप रिएक्शन, सिंगल स्टेप मैकेनिज्म है इसका. ये जो रिएक्शन है इसका सिंगल स्टेप मैकेनिज्म है. सिंगल स्टेप मैकेनिज्म में क्या होता है? ओल्ड बॉन्ड जो है वो ब्रेक होते हैं एंड न्यू बॉन्ड जो है वो फॉर्म होते हैं. ये जो प्रोसेस होती है, ब्रेकिंग ऑफ ओल्ड बॉन्ड एंड फॉर्मेशन ऑफ न्यू बॉन्ड, दिस टेक्स प्लेस साइमल्टेनियसली. ये दोनों एक साथ चीजें होती है, जहां पर ओल्ड बॉन्ड ब्रेक होता है और न्यू बॉन्ड फॉर्म होता है. ये सभी एक ही लाइन में, ये सिंगल स्टेप में रिएक्शन होती है. तो हम देखते हैं रिएक्शन कैसे होती है. सबसे पहले मैं लिखूंगी CH3Br. ठीक है, CH3Br जो है, CH3Br, ये जो CH3Br लिखा है, मैं इसको पहले प्रॉपर वे से लिखूंगी. और CH3Br जो है ये यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल का इसके ऊपर अटैक होगा. तो देखो ये CH3Br है, मैं ऐसे लिखूंगी CH3, ठीक है, एंड Br. अब CH3Br है, CH3Br किसके साथ रिएक्ट हुआ? KOH के साथ. सबसे पहले क्या होता है, जब कभी हम रिएक्शन मैकेनिज्म लिखते हैं तो ये रिएक्टेंट है दोनों और ये प्रोडक्ट है. तो ये रिएक्टेंट में ये जो है ये सब्सट्रेट होता है, ये रिएजेंट होता है. तो हमें सबसे पहले क्या करना है, ये जो रिएजेंट है इसके हमें आयंस फॉर्म करना है. KOH का क्या होगा? ब्रेकडाउन होगा. इट विल एक्वायर नेगेटिव चार्ज, इट विल एक्वायर पॉजिटिव चार्ज. तो K प्लस हो जाएगा और OH माइनस हो जाएगा. इसके ऊपर आप देखो कंप्लीट चार्ज डेवलप हो गया. यहाँ पर कंप्लीट चार्ज डेवलप नहीं थे, यहाँ कंप्लीट चार्ज डेवलप हो गए हैं, एंड दैट्स व्हाई इट विल एक्वायर फुल चार्जेस. इसके ऊपर कंप्लीट चार्ज आएंगे, यहाँ पर कंप्लीट चार्ज नहीं आए थे. क्यों नहीं आए थे? क्योंकि यहाँ पर बॉन्ड था दोनों के बीच में. यहाँ पर दोनों के बीच का जो बॉन्ड है वो ब्रेक हो चुका है, इसलिए यहाँ पर सेपरेट चार्जेस जो है वो कंप्लीट डेवलप हो चुका है. तो सबसे पहले हमें रिएक्शन मैकेनिज्म में क्या करना है? KOH के आयंस फॉर्म कर लेना है, के प्लस एंड OH माइनस. और यहाँ पर OH माइनस ये क्या है? न्यूक्लियोफाइल. इट विल एक्ट एज न्यूक्लियोफाइल वेयर Br इज रिप्लेस बाय OH. तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ये मिथिल ब्रोमाइड जो है, दैट इज प्राइमरी अल्किल हैलाइड जो है, This is primary alkyl halide. It is primary methyl bromide. Primary alkyl halide जो है, इसकी हमें reaction किसके साथ करनी है? OH minus ion के साथ. अब देखो, ये जो Br है,
ये पार्शियल निगेटिव होगा, ये पार्शियल पॉजिटिव होगा, क्योंकि इनके बीच में सीबी आयन के बीच में बॉन्ड है, इसलिए इसके ऊपर पार्शियल चार्ज है। इनका बॉन्ड ब्रेक हो चुका है, इसलिए यहाँ पर कंप्लीट चार्ज डेवलप हुआ है। अब क्या होगा, यहाँ पर हमें ये बी आर के प्लेस पे किसको लाना है, OH। बट अगर हम OH को फ्रंट साइड से लाएंगे, देखो दिस इज फ्रंट साइड दिस इज बैक, तो फ्रंट साइड से अगर हम OH को अटैक करेंगे इसके प्लेस पर, तो क्या होगा, ये निगेटिव है, ये निगेटिव है, दोनों निगेटिव निगेटिव में क्या होगा, रिपल्शन होगा, इसलिए यहाँ पर एक्सचेंज ऑफ न्यूक्लियोफाइल इजिली नहीं होगा। एंड दैट्स व्हाई यहाँ पर OH क्या कर रहा है, OH जो है ये बैक साइड अटैक कर रहा है। OH क्या कर रहा है, बैक साइड अटैक कर रहा है, ये कार्बन के बैक साइड से ये अटैक कर रहा है, कार्बन के ऊपर बैक साइड अटैक के कारण क्या होगा, ये OH बैक साइड से ये कार्बन के ऊपर अटैक करेगा, और जिसके वजह से क्या होगा, यहाँ पर एक इंटरमीडिएट स्टेट जो है वो डेवलप होगी, जहां पर ये ओल्ड सीबीआर बॉन्ड जो है वो ब्रेक होते हुए हमें दिखाई देगा, ये CH3 एज इट इज रहेगा, CH3 विल रिमेन एज इट इज, ये सीबीआर जो बॉन्ड है ये ब्रेक होते जाएगा पार्शियल चार्जेस है, ये पार्शियल पॉजिटिव, और यहाँ न्यू बॉन्ड कौन सा है, न्यू बॉन्ड OH, COH, ये जो न्यू बॉन्ड है ये फॉर्म होते जाएगा। यहाँ पर आप देखोगे ये जो ओल्ड बॉन्ड है, ये ओल्ड बॉन्ड क्या होगा, इसका ओल्ड बॉन्ड का ब्रेकिंग होगा, और यहाँ ये जो न्यू बॉन्ड है, ये न्यू बॉन्ड जो है ये क्या होगा, न्यू बॉन्ड का फॉर्मिंग होगा, न्यू बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा, ओल्ड बॉन्ड का ब्रेकिंग होगा, और इसकी वजह से ये जो स्टेप है इसको ट्रांजिशन स्टेट वन कहा जाता है। ट्रांजिशन क्यों, क्योंकि यहाँ पर चेंजेस हो रहा है, जो ओल्ड बॉन्ड है वो ब्रेक हो रहा है एंड न्यू बॉन्ड जो है वो फॉर्म हो रहा है, साइमल्टेनियसली ये प्रोसेस हो रही है जो कि ट्रांजिशन स्टेट में होती है, और जहां पर एनर्जी जो होती है ये एनर्जी हाई होती है, कहां पर, ट्रांजिशन स्टेट में। एंड आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ न्यू बॉन्ड फिर क्या होगा, जब ये बॉन्ड ब्रेक होगा कंप्लीटली, ये सीबीआर बॉन्ड जब कंप्लीटली ब्रेक होगा और ये न्यू COH बॉन्ड फॉर्म होगा, तब हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, प्रोडक्ट मिलेगा। क्या प्रोडक्ट मिलेगा यहाँ पर, देखो यहाँ पर हमें फाइनल प्रोडक्ट मिलेगा, दैट विल बी CH3 एंड यहाँ पर फॉर्म होगा OH, एंड प्लस यहाँ पर साइड प्रोडक्ट BR नेगेटिव एज ए न्यूक्लियोफाइल ये रिमूव हो जाएगा, तो यहाँ पर हमें क्या प्रोडक्ट मिल रहा है, मिथेनॉल या फिर मिथिल अल्कोहल, ये हमें प्रोडक्ट मिल रहा है, या फिर आप इसी को मिथेनॉल भी कह सकते हो, तो यहाँ पर हमें प्रोडक्ट मिल रहा है मिथेनॉल, एंड मिथेनॉल में आप एक चीज ऑब्जर्व करोगे कि न्यूक्लियोफाइल की जगह राइट साइड में थी, यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल कहाँ पर अटैच हुआ है, लेफ्ट साइड में, सो लेफ्ट साइड में न्यूक्लियोफाइल अटैच हुआ है, मतलब यहाँ पर हमें इन्वर्टेड प्रोडक्ट मिला है, इसी कॉन्फिगरेशन को इन्वर्शन ऑफ कॉन्फिगरेशन कहा जाता है, इसको क्या कहा जाता है, इन्वर्शन ऑफ कॉन्फिगरेशन, इन्वर्ट यानी अपोजिट, उल्टा, यहाँ पर OH जो है जो कि BR की जगह पर आना चाहिए था CH3 के राइट साइड से, यहाँ पर OH कहाँ पर अटैच हुआ है, CH3 के बैक साइड से अटैक उसने किया है, इसलिए वो लेफ्ट साइड में अटैच हुआ है, जबकि वो कहाँ पर होना चाहिए था, BR के प्लेस पर, दैट इज राइट साइड से, और ये डिफरेंस आने की वजह से यहाँ पर जो हमें कॉन्फिगरेशन मिलता है, दैट मीन्स वो मॉलिक्यूल की जो अरेंजमेंट है उसको हम कॉन्फिगरेशन कहते हैं, वो हमें कैसे मिलता है, इन्वर्टेड, उसको इन्वर्शन ऑफ कॉन्फिगरेशन कहते हैं, एंड दैट इन्वर्शन इज नोन एज वेल्डन इन्वर्शन, यही इन्वर्शन को हम क्या कहते हैं, वेल्डन इन्वर्शन इसे कहा जाता है, ठीक है। तो SN2 रिएक्शन मैकेनिज्म जो कि सिंगल स्टेप रिएक्शन है, जहां पर ओल्ड बॉन्ड एंड न्यू बॉन्ड जो है वो साइमल्टेनियसली ओल्ड बॉन्ड ब्रेक होता है एंड न्यू बॉन्ड फॉर्म होता है, जिसकी वजह से हमें इन्वर्टेड प्रोडक्ट मिलता है, इन्वर्शन ऑफ कॉन्फिगरेशन मिलता है, और ये जो इन्वर्शन ऑफ कॉन्फिगरेशन होता है, कॉन्फिगरेशन ये क्यों मिल रहा है हमें, ड्यू टू बैक साइड अटैक ऑफ न्यूक्लियोफाइल ऑन दिस कार्बन एटम, या फिर कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, तो ये जो बैक साइड अटैक हो रहा है इसके कारण हमें ये इन्वर्टेड प्रोडक्ट मिल रहा है, दैट इज वेल्डन इन्वर्शन मिल रहा है, ठीक है। सो यहां पर आप देखोगे, सो जो ट्रांजिशन स्टेट है, ट्रांजिशन स्टेट में यहाँ पर कितने बॉन्ड्स फॉर्म हो चुके हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 5 बॉन्ड्स यहाँ पर कार्बन फॉर्म कर रहा है, तो यहाँ पर जो ज्योमेट्री है पेंटा कोऑर्डिनेटेड हो जाती है, ये जो ज्योमेट्री आएगी यहाँ पर ये कैसी रहेगी,
पेंटा कोऑर्डिनेटेड कार्बन रहेगा यहाँ पर। ये कार्बन कैसा रहेगा? पेंटा कोऑर्डिनेटेड कार्बन। ये कार्बन जो है ये 5 बॉन्ड्स यहाँ पर फॉर्म कर रहा है, कहा ट्रांजिशन स्टेट में, और इसलिए इसको पेंटा कोऑर्डिनेटेड कार्बन कहा गया है। एंड हैविंग 3 सिग्मा बॉन्ड्स इन वन प्लेन मेकिंग बॉन्ड एंगल ऑफ 120 विथ ईच अदर एंड 2 पार्शियल कोवेलेंट बॉन्ड अलॉन्ग विद अ लाइन परपेंडिकुलर टू द प्लेन। यहाँ पर जो 3 बॉन्ड है इनका जो एंगल रहेगा ये कितना रहेगा? 120, और 2 जो है ये परपेंडिकुलर कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म कर रहे हैं, बाकी के ये जो है ये सब सिग्मा बॉन्ड्स यहाँ पर बना रहे हैं। सो दिस इज ऑल अबाउट द SN2 रिएक्शन मैकेनिज्म। थैंक यू।